नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल रेमेडी अपडेट्स में। दोस्तों, आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने वाले हैं। आज का टॉपिक है अजवाइन। ये अजवाइन हमारे स्वास्थ्य के लिए इस प्रकार फायदेमंद है। दोस्तों, अजवाइन का इस्तेमाल भारतीय मसाला के रूप में सदियों से होता आ रहा है। इसके अलावा इससे स्वास्थ्य संबंधी कई प्रॉब्लम भी दूर हो जाती हैं। सर्दी जुकाम जैसी छोटी मोटी समस्या में अजवाइन काफ़ी फायदेमंद है। तो आइए जानते हैं दोस्तों, अजवाइन किस प्रकार हमारे स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद है और किस किस रोग में फायदेमंद है। दोस्तों, अजवाइन के रस में 2 चुटकी काला नमक मिलाएं और उसका सेवन करें। इसके बाद गर्म पानी पिएं, इससे खांसी ठीक हो जाएगी। अगर आप काली खांसी से परेशान हैं तो अजवाइन के रस को सिरका और शहद में मिलाएं, फिर दिन में 2 बार इसका सेवन करें, इससे राहत मिलेगी। बंद नाक और सर्दी जुकाम इस मौसम में होना आम है। ऐसे में अजवाइन को पीस कर कपड़े में बांध लें, फिर उसको सूंघें, इससे काफ़ी आराम मिलेगा। इसके अलावा थोड़ी सी अजवाइन अच्छी तरह से चबाएं और बाद में पानी के साथ निगल लें, इससे भी फ़ायदा मिलता है। अगर किसी कारण से पेट खराब हो जाए तो अजवाइन को चबा कर खाएं और 1 कप गर्म पानी पिएं। अगर पेट में कीड़े हैं तो अजवाइन में काला नमक मिलाकर खाएं, इससे पेट के कीड़े भी निकल जाएंगे। लीवर में किसी भी प्रकार की समस्या होने पर 3 ग्राम अजवाइन और आधा ग्राम नमक को आपसे मिलाएं और खाने के साथ खाएं, इससे लीवर की समस्या ठीक हो जाएगी। मोटापा कम करने के लिए रात को 1 चम्मच अजवाइन को 1 गिलास पानी में भिगो कर रख दें, फिर सुबह इसे छान कर 1 चम्मच शहद के साथ लें। रोजाना इसका सेवन करें, इससे मोटापा कम हो जाएगा। मसूड़ों की सूजन कम करने के लिए अजवाइन के तेल की कुछ बूंदों को गुनगुने पानी में डालकर कुल्ला करें, मसूड़ों की सूजन ठीक हो जाएगी। इसके अलावा सरसों के तेल में अजवाइन डालकर गर्म करें, इससे जोड़ों की मालिश करें, इससे जोड़ों का दर्द दूर हो जाएगा तो दोस्तों, ये थे अजवाइन के महत्वपूर्ण फायदे। आगे भी हम आपके लिए ऐसे महत्वपूर्ण नुस्खे लेकर आते रहेंगे। इसके लिए अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और साथ में लगे बेल आइकन को दोस्तों जरूर दबा देना, ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आपको मिल सके। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।